महिंद्रा थार वर्सेस ट्रैक्टर। मैं हूँ थार और मैं हूँ ट्रैक्टर। मेरे फैन हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और मेरे ही फैन वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। देखते हैं आज कौन जीतता है। हाँ, देख ही लेते हैं। मेरी कंपनी है इंडिया की और तेरी? मेरी भी कंपनी है इंडिया की। मेरी शुरुआत हुई 1812 में और मेरी 1945 में। मेरा इंजन है 2730 सीसी का। और तेरा कितना है? मेरा इंजन तेरे से थोड़ा सा कम 2189 सीसी का है, लेकिन मैं 4x4 हूँ और मैं तो सिर्फ 2 व्हील ड्राइव में आता हूँ। मैं एवरेज देती हूँ 15 से 16 किलोमीटर पर लीटर का और मैं 8 से 10 किलोमीटर का। मेरी ऑन रोड प्राइस है 14 से 19 लाख रुपए। और तेरी कितनी है? मैं तो 3 से 5 लाख तक आ जाता हूँ।